आप देख रहे टेक्निकल पॉइंट के साथ आज एक मिक्सर ग्राइंडर का जार है ले जा रहा है जो कि पूरा जाम है, थोड़ा भी नहीं घूम रहा है। ये जो घूम रहा है पूरी खुल रहा है, इसका उल्टा दिशा होता है, ठीक है, ऐसे का आता है और उल्टा, ठीक लग रहा है ये भी स्लिप हो चुका है, ठीक है, तो ये भी स्लिप हो चुका है। हम इसको कैसे क्लियर करेंगे चलिए देखिए। सबसे पहले और यहाँ पे लोहा या कुछ पतला सा यूज करेंगे ताकि उसके अंदर जो चला जाए।